दुबई से इंपोर्टेड चिल्लर कूलर का स्टॉक पहुंच चुका है। मूवेबल है, इजी टू मूव है, इजी टू ऑपरेट है। एक रूम से दूसरे रूम में इजीली आप इसको मूव करके लेके जा सकते हैं। इसमें आपको दो कलर मिल जाते हैं, वाइट कलर मिल जाएगा और इसमें आपको जो है ग्रे कलर मिल जाएगा। यहाँ से इसकी कूलिंग आएगी और यहाँ से इसको आप डिजिटल पैनल से ऑपरेट कर सकते हैं, रिमोट से ऑपरेट कर सकते हैं। बिजली ये ले रहा है सिर्फ और सिर्फ 150 वाट ये बिजली ले रहा है। अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो नंबर नोट कर लें 032694000101 032794000101 लाहौर जोहर टाउन जीवन मार्केट गवर्नमेंट बैंकिंग से पहले ब्लू कलर का शाहिद प्लाजा है, उसके अंदर ग्राउंड फ्लोर के ऊपर 11 नंबर शॉप है। सियालकोट और इस्लामाबाद में हमारी ब्रांचेज हैं, वहां पर भी विजिट करके ले सकते हैं।